तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ थर्मोस्टेट के बारे में। इससे कैसे चेक करें हमारा थर्मोस्टेट जो है ख़राब है या सही है। तो ये हमारे पास देख सकते हैं वर्लपूल का थर्मोस्टेट है। इसको इस प्रकार से निकाल लेंगे बाहर और यहाँ पर देखेंगे। एक सिंपल ट्रिक के तरीके से दोस्तों जानेंगे कि ये हमारा ख़राब है या सही है। यहाँ पर देख सकते हैं, इसको हम ऐसे इस प्रकार से दबाएंगे। देख सकते हैं ये हमारा जो है ये दब रहा है। यहाँ पर मैं आपको दबा के दिखा दे रहा हूँ इस बोतले से। देख सकते हैं ये हमारा जो है अंदर जा रहा है। इसका मतलब है हमारा सही है, जो कि डिफ्रोस्ट में जाने के बाद बाहर आ जा रहा है। अगर ये ऐसे दबाते हैं अंदर ही रुक जाता, बाहर ना निकलता, तो हमारा थर्मोस्टेट ख़राब है।